بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم. آج کا سبق بہت اہم ہے، جبکہ ہم حدیث کا ترجمہ اور یہ سب چیزیں نہیں کر رہے، لیکن آج کے سبق کو سمجھنا اور اس کے حوالے سے چیزیں دیکھنا انتہائی ضروری ہے. اگر ہم اس کو نہیں سمجھیں گے تو ہمارے آگے سمجھنے کا موقع نہیں، اور یہ وہ آبحاث ہیں جو انسان سمجھ نہیں سکتا، ہر جگہ پہ سمجھ نہیں سکتا، ہر جگہ پہ ان کو ہم موضوع بحث نہیں لا سکتے. تو یہ ابحاث سیکھنا سمجھنا انتہائی ضروری ہے. ہم نے ایمان کے حوالے سے پڑھا تھا، اور ایمان کو پڑھا تھا کہ تصدیق قلبی ہے. ہم عنوان اس کو حدیث نمبر 8 کا دے رہے ہیں، لیکن حدیث نمبر 8 بھی ہم نے شروع نہیں کی، کیونکہ بخاری سے متعلق ابحاث ہیں اور یہ بڑی اہم ہیں، بڑی اہم، کیونکہ تعرف الاشیاء بازدادیا، ہر چیز اپنے مد مقابل اور مخالف سے پہچانی جاتی ہے، سمجھی جاتی ہے. تو یہاں پر ایمان کے سامنے جو کفر کھڑا ہے، اس کو سمجھیں گے تاکہ ایمان سمجھ میں آئے. اور کفر کو ہم اسی طریقے سے سمجھیں گے جیسے ہم نے ایمان کو سمجھا ہے، اور ایمان کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ کفر بھی ہمیں واضح طور پہ سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گا. آپ کے سامنے ایک چیز لکھی ہے جو ہم نے آپ کے سامنے ذکر کی، کہ ایمان کی اصل اکائی تصدیق قلبی ہے. ایمان کی اصل اکائی تصدیق قلبی ہے، کہ تصدیق قلبی کا نام ایمان ہے. تصدیق قلبی ہوگی تو ایمان ہوگا، حتیٰ کہ ہم نے ایمان کو بسیط مان لیا کہ ایمان نام ہی تصدیق قلبی کا ہے. اقرار باللسان یہ اس کے ظاہر کرنے کا طریقہ کار، اقرار باللسان سے وہ ایمان ظاہر ہوتا ہے، لیکن اصل ایمان نام ہے تصدیق قلبی کا. تو اصل تو یہ ہے تصدیق قلبی. اب تصدیق قلبی کو ہم مزید تھوڑا سا سمجھیں گے کہ ہمیں ہمارے سامنے واضح ہو جائے کہ کفر کیا چیز ہے. تو تصدیق کہتے ہیں تصدیق ما ثبت من الدین ضرورتاً. ایمان کیا نام ہے؟ تصدیق ما ثبت من الدین ضرورتاً، تصدیق کرنا اس چیز کا، ما ثبت من الدین ہی جو کہ دین میں ثابت ہو، ضرورتاً ثابت ہو، جو دین میں ثابت ہو ضرورتاً. ضرورتاً کا کیا مطلب ہے؟ اس کو ہم انشاءاللہ کل کے سبق میں سمجھیں گے کہ ضرورتاً کا کیا مطلب ہے. البتہ اتنا سمجھ لیں، ضروریات دین کی بحث آپ حضرات نے جو پڑھی ہے وہ اس سے متعلق ہے انشاءاللہ. تو جو ضروریات دین ہیں اس کو ہم انشاءاللہ دیکھیں گے. ما ثبت من الدین، ما ثبت من الدین کو ہم سمجھتے ہیں ایمان، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اگلی چیز ہے انکار ما ثبت من الدین ضرورتاً، جو ثابت من الدین ضرورتاً ہے اس کا انکار کر دینا یہ کفر ہے، ٹھیک ہے. ایمان اس کے سامنے ہے اور کفر اس کا مد مقابل ہے. تو یہ انکار ما ثبت من الدین ضرورتاً، تصدیق ما ثبت من الدین ضرورتاً، تو ہم سے کوئی پوچھے ایمان کیا ہے، ہم بتائیں گے تصدیق ما ثبت من الدین ضرورتاً یہ ایمان ہے، اور انکار ما ثبت من الدین ضرورتاً یہ کفر ہے. تو کل کو کوئی آپ سے سوال پوچھتا ہے کہ آپ ایمان اور کفر کے حوالے سے آپ بتائیں اور بات واضح کریں، تو ہم اس کو یہ بات سمجھائیں گے کہ انکار ما ثبت من الدین ضرورتاً کفر ہے، اور تصدیق ما ثبت من الدین ضرورتاً ایمان. اب ذرا تھوڑا سا اس کو سمجھیں، یہاں لفظ ثبت آ رہا ہے، ثبوت آ رہا ہے. ثبوت بہت عام چیز ہے،
कि मा सबित मिन दीनी, जो दीन में साबित हो, जो दीन में साबित हो, जरूरतन साबित हो। बहुत बातें हैं, बहुत चीजें हैं, थोड़ा थोड़ा करके समझेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो पढ़ने वाले हैं मेरे सामने नहीं है, तो वो तासुर इतना सामने नहीं आ पाता जिससे इंसान को ऐसी वजाहत मिल सके। तो इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके आगे चल रहा हूँ, हमें कोई जल्दी तो है नहीं। तो हम इंशाल्लाह आगे जब रिवायत पढ़ेंगे तो उसमें इंशाल्लाह हम तरक्की भी करेंगे, तेजी भी लाएंगे सबक के अंदर। लेकिन अभी हमें ये चीज़ बड़ी नाजुक और बड़ी अहम है ईमान के हवाले से कि सबूत किसे कहते हैं। देखिए, सबूत दो तरह का होता है, एक होता है कतियो सबूत और एक होता है कतियो दलालत। जो सबूत है वो दो तरह होना चाहिए, कतियो सबूत होना चाहिए और कतियो दलालत होना चाहिए। कतियो सबूत है यानी उसका सबूत कतई है, उसका सबूत कतई है। अब कतई का लफ्ज आम लोगों को समझ में नहीं आएगा, अलबत्ता अहले मदारिस कतई की जो इस्तिलाह है इस इस्तिलाह से वाकिफ हैं। नूरुल अनवार में जहाँ दलाइल और इलल की बहस आती है वहाँ आप हजरात ने इसको पढ़ा है, कुस्सामी में जहाँ इलल की बहस आती है वहाँ आपने इसको पढ़ा है। तो ये ऐसी टर्मिनोलॉजी है कि इसको लफ्ज है। अलबत्ता जो बाहर से जो नए पढ़ने वाले लोग हैं, हदीस से शौक और मोहब्बत रखने वाले लोग हैं, वो भी हमारे साथ पढ़ रहे होते हैं, तो उनके हिसाब से बताता हूँ कि सबूत कतईयत किसी की रिजिडनेस को कहते हैं, जो किसी खास चीज की तरफ डिटर्मिनेट हो उसको कतईयत कहते हैं। पुख्तगी, कोई और लफ्ज ऐसा हो जो मेरी मदद करना चाहे तो आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। पुख्तगी यानी सबूत इतना पुख्ता है कि नाकाबिले इनकार है, बात इतनी पक्की है कि वो नाकाबिले इनकार है, यानी उसके अंदर पुख्तगी होनी चाहिए और ऐसी पुख्तगी होनी चाहिए कि उसका इनकार इम्कानियात में से ना, पॉसिबिलिटीज में से ना हो, यानी उसके इम्कान की कोई एक सूरत भी ऐसी ना हो कि भाई ये गलत हो सकता है, ये बात गलत हो सकती है, ये बात नाकाबिल कबूल हो सकती है, उसका कोई एक इहतमाल भी ना हो। इसको कहते हैं कतई सबूत, इसको कहते हैं कतई, कतई यानी इतना पक्का है कि उसका इनकार करना मुमकिन नहीं है। ये माना है कतईयत का, और सबूत यानी इस एतबार से साबित हो, इस पुख्तगी से साबित। उसके बाद अगला लफ्ज है कतई दलाला, भी दलालत भी उसके ऊपर कर रहा हो। अब दलालत का क्या मतलब है? दलालत का मतलब मदरसे वाले समझ सकते हैं लेकिन बाहर के लोग आसानी से नहीं समझ सकते। दलालत का मतलब है कि उसका माना भी यही निकल रहा हो, उसका कोई दूसरा माना ना निकल रहा हो, यानी उसमें अगर दो एहतमाल निकल सकते हैं तो ऐसा ना हो बल्कि एक ही एहतमाल निकल सके, इसको कतई दलालत कहते हैं। यानी उसमें किसी दूसरे माना की तरफ भी आप जा सकते हैं, पॉसिबल है। बतौर मिसाल भी खाना खाया, भाई ये इसलिए पूछ रहे हैं कि मुरव्वत है, ये इसलिए पूछ रहा है कि वो आपको खाना खिला सकता है। तो इसमें दो एहतमाल हैं, खाना खाया के सवाल में दो एहतमाल हैं, लिहाजा ये लफ्ज़ खाना खाने के ऊपर सही से दलालत नहीं कर रहा। ठीक है जी, तो कतई दलालत। बतौर मिसाल हम रोड पे चलते वक्त एक साइन देखते हैं कि आपको इधर से लेफ्ट टर्न करना है तो यहाँ पर साहिल समंदर आएगा, ठीक है, इस तरफ टर्न कर, इस तरफ मुड़ेंगे तो दरिया आएगा, जब इस तरफ मुड़ेंगे तो ये जो दलालत है, इस निशान की दलालत है इस बात के ऊपर कि आप सीधे उल्टे हाथ पे मुड़ेंगे तो ये चीज आएगी, तो ये निशान दलालत करता है कि इस तरफ जाना है। इस दलालत में भी कतईयत हो, मैं इसकी मिसालें आपको दूंगा, फिलहाल आप इस नजरिए को, थ्योरी को आप समझने की कोशिश करें, इस बात को समझने की कोशिश करें, पैनिक होने की जरूरत नहीं है, इंशाल्लाह ये चीज़ बड़े अच्छे से समझ में आएगी आपको। देखिए इसमें कुछ चीजें हैं, आप जरा इसको समझिए।
ना ज्यादती की जा सके ना कमी की जा सकती, इसको कतई कहते हैं। तो कतई क्या है, इसको तो आप समझ लें सबूत और दलालत, इसको भी मैं समझाता हूँ। देखिए जी, कतई उस सबूत होने का मतलब ये है, ईमान के अंदर जो चीजें कतई उस सबूत होती हैं उसके अंदर ये बात है, जो कतई उस सबूत ईमान से मुतालिक, ईमान से मुतालिक। चुनाचे कतई उस सबूत होने की मुख्तलिफ सूरतें, तवातुर फिल इसनाद होने चाहिए, सनद में तवातुर होना चाहिए, ठीक है, तवातुर फिर तबका होना चाहिए, सबूत कतई उस सबूत के लिए तवातुर फिर तबका होना चाहिए, फिर कतई उस सबूत के लिए तवातुर फिर तआमुल होना चाहिए, और कतई उस सबूत के लिए तवातुर फिर कदर मुश्तरक होना चाहिए। अबू दाऊद के सबक के दरमियान मैंने आपसे अर्ज किया था, किताब है आसारु तशरी, उस किताब का मुताला कर लिया जाए तो उससे बड़े फायदे हासिल होते हैं, इसमें बहुत सी चीजें समझ में आती हैं। तवातुर फिल इस्नाद को हजरत ने बहुत तफसील के साथ समझाया, तवातुर फिल तबका को हजरत ने बहुत तफसील के साथ समझाया, तवातुर फिल तआमुल को भी और तवातुर फिल कदर मुश्तरक को, हजरत ने बड़ी तफसील से समझाया। तवातुर फिल इस्नाद, तवातुर फिल इस्नाद यानी ऐसी बात जो के सनद के एतबार से मुतवातिर हो, जिसकी सनद मुतवातिर हो, यानी ऐसी बात है जो के असनाद के एतबार से मुतवातिर है। तवातुर किसे कहते हैं, एक एक चीज समझाएंगे, जो चीज आपको समझ में नहीं आती आप बिला झिझक पूछेंगे ताकि आपको पूरी बात समझ में आ सके। हाँ ठीक है, सही बात इन्होंने लिखी है। मैं हमारे मदरसे के बच्चे भी यहाँ पर पढ़ रहे हैं तो वो लोग सुन रहे होते हैं, तो मैं उनके सामने कोशिश करता हूँ अंग्रेजी के अल्फाज इस्तेमाल ना किए जाएं, क्योंकि तो मदरसे के तलबा छोटी उम्र के होते हैं और वो मरऊब बहुत जल्दी होते हैं, खास तौर पर उनके सामने जब कोई नई बात आती है तो बहुत जल्दी मरऊब हो जाते हैं, और खास तौर पर जब उनका उस्ताद कोई बात अंग्रेजी में कर रहा होता है तो उनको लगता है शायद अंग्रेजी पढ़ने से बड़ा इंसान तालीम याफ्ता हो जाता है, और ऐसा हो जाता है वैसा हो जाता है, तो उनकी अपनी तालीम के अंदर वो पुख्तगी नहीं रहती, तो इसलिए यह है। पक्की आपने बात सही, नहीं, आप लिखें कोई मसले की बात नहीं है, मैं अपने उसकी बात करूँ, ऐसे नहीं है मैं उसको इसलिए नहीं पढ़ रहा कि वो गलत है, वो सही लिखा हुआ है आपने, लेकिन ये है। हाँ कोई बात नहीं, तो तवातुर क्या होता है जी, तवातुर ये होता है कि हर जमाने में इसको इतने लोग कह रहे हो, हर जमाने में उसको इतने लोग जिक्र कर रहे हो कि उनका झूठ पर मुत्तफिक होना मुमकिन ना हो, झूठ पर मुत्तफिक होना मुमकिन ना हो। एक मिनट, तो देखिए तवातुर जो है, तवातुर की तारीफ मैंने आपके सामने जिक्र की कि तवातुर कहते हैं भाई ये चीज तो तवातुर से चलती आ रही है, एक मिनट रुकिए मैं एक थोड़ा सा, हाँ जी, जैसे बतौर मिसाल आप अजान सुनते हैं, अब अजान सुनते हैं तो आप पाकिस्तान में अजान सुनते हैं वही अजान है, आप अमेरिका में अजान सुनते हैं वही अजान है, आप मक्का में अजान सुनते हैं वही अजान है, आप मदीना में अजान सुनते हैं वही अजान है, और आप यानी बहुत से ऐसे काम जो आ, आ, जो ऐसे सारी दुनिया में एक जैसे हो रहे हैं, तो आप कहेंगे भाई अजान तो होती है ऐसे, अजान होती ही ऐसे है, तो ये जैसे आप
अब आप ये नहीं कह सकते ये मौजिन अपनी तरफ से मर्जी मर्जी की अजान दे रहे हैं, ठीक है, ये मर्जी की अजान दे रहे हैं और ये अपनी, आप कहते हैं ये सारी जगहों पे यही काम हो रहा है तो इसको तवातुर कहते हैं। अब देखिए तवातुर का ये मामला है कि इस जमाने में, ये पहला जमाना, ये दूसरा जमाना, ये तीसरा जमाना, ये चौथा जमाना, ये पांचवा जमाना, ये छठा जमाना, ये सातवां जमाना, ये आठवां, ये नौवां, करते करते आज चौदहवा जमाना चल रहा है। इस जमाने में भी यही बात थी, उससे चलते हुए इस जमाने में भी यही बात, फिर इस जमाने में भी, फिर इस जमाने में भी, फिर इस जमाने में, हर जमाने में यही बात थी, तो इसको तवातुर कहते हैं, तवातुर फिल इसनाद। जैसे कि मुफस्सिरीन ने चार या पांच रिवायत ऐसी लिखी हैं जो कि मुतवातिर हैं, वो रिवायत जो कि मुतवातिर हैं। अब मुतवातिर जो रिवायत हैं उनका उनके जरिए से हदीस पर भी, उसके जरिए से कुरान पर भी इजाफा किया जा सकता है। रिवायत मुतवातिरा यानी ऐसी हदीसें जो सनद के एतबार से मुतवातिर हैं, यानी हर जमाने में उनको इतने लोगों ने नकल किया, इतने लोगों ने नकल किया कि ये जो रिवायत है ये अपनी जगह पर तवातुर से साबित है। जैसे इन्नमल आमालु बिन्नियात, ये रिवायत मुतवातिरन साबित है, तवातुर के साथ साबित है, ठीक है जी। तो इस तवातुर की किस्में होती हैं, तवातुर फिल इसनाद होती है, तवातुर फिल तबका होती है, तवातुर फिल तामुल होती है, तवातुर फिल कदर मुश्तरक होती है। तो सनद के एतबार से तवातुर हो, तबके के एतबार से मुतवातिर हो, जिसे तबके के एतबार से मुतवातिर ये है, जैसे कि कुरान मजीद है, कुरान मजीद इसनाद के एतबार से मुतवातिर नहीं है जी, एक जमाने तक इसनाद के एतबार से मुतवातिर था, लेकिन उसके बाद ये तबके के एतबार से मुतवातिर है। जैसे कि अजान है, ठीक है, अजान है, ये तबके के एतबार से मुतवातिर है कि एक जमाने, एक तबका इस अजान को वो इसी तरीके से देता रहा। मुझे आप 1-2 मिनट देंगे, क्या हुआ, 1 मिनट बताता हूँ। हाँ जी देखिए जी, तवातुर फिर तबका, तवातुर फिर तबका ये होता है कि पूरा तबका, जैसे कुरान मजीद है वो एक पूरे तबके ने उसको आगे नकल किया, फिर एक पूरे तबके ने उसको आगे नकल किया। अब ये तबका पाकिस्तान का है, ये तबका मदीने शरीफ का है, ये तबका मक्का शरीफ का है, ये तबका मिस्र का है, ये तबका जहाँ का है, पूरी दुनिया में जहाँ मर्जी चले जाओ, पूरी दुनिया में जहाँ मर्जी, हर बंदा, हर तबका, पूरी दुनिया इसको ऐसे ही नकल करती है। जैसे अजान है, पूरी दुनिया इसको एक तरीके से ही नकल करती आ रही है, तो तवातुर फिर तबका है, ठीक है जी। तवातुर फिर तामुल के पूरे उम्मत किसी मसले के अमल, पूरी उम्मत का मामला उसमें एक जैसा रहा है, पूरी उम्मत का मामला उसमें एक उस तरह का रहा है, जैसे माँ बाप अपने औलाद की तरबियत करते हैं, तो माँ बाप कहें हाँ जी मुझे मुझे आप साबित करो औलाद की तरबियत मेरे करना मेरे जिम्मे, औलाद की तरबियत करना आपके जिम्मे, उसको साबित करने की जरूरत नहीं, ये अंडरस्टूड बात है, सारी दुनिया कर रही है, सारी दुनिया कर रही है, वालिद वालिदैन औलाद की तरबियत कर रहे हैं, वालिदैन के जिम्मे है अपनी औलाद की तरबियत करना, वालिदैन की जिम्मेदारी कहाँ से साबित है, कहीं से साबित वाबित करने की जरूरत नहीं है, तामुल है। अरब का तामुल था, जबान सीखने के लिए बाहर जाते थे, शहर से बाहर जाते थे, लिहाजा तामुल है जी। हम तो अपने बच्चों को बेबी सीटर में ही पालेंगे, ठीक है जी, आप तामुल के खिलाफ, तवातुर फिर तामुल है, ये तवातुर फिर तामुल है, ये चीज है। आगे एक और चीज है, तवातुर फिर कदर मुश्तरक, कदर मुश्तरक को जरा समझिएगा, थोड़ा समय समझाने की कोशिश करो, वरना इसका ईमान से तो कोई बराह रास्त ताल्लुक नहीं है। कदर मुश्तरक ये होता है कि मौजूदा है, नफ्स मौजूदा का सबूत है, नफ्स मौजूदा का सबूत है, अब आप इस मौजूदे को माने। अब इसकी जो तफसील है इसमें इख्तिलाफ है, शक कमर,
शक कमर के मसले में इख्तिलाफ है, बाज़ हज़रात कहते इस कैफियत से है, बाज़ हज़रात कहते उस कैफियत से है, बाज़ हज़रात कहते नहीं इस तरीके से पेश आया उस तरीके से पेश आया, तो शक कमर उसकी तफसील है। ये तफसील तो तवातुर से साबित नहीं, अलबत्ता मोजज़ा आपका था ये बात साबित है, इस तफसील में तवातुर नहीं है। जैसे नमाज है, ठीक है, नमाज तवातुर से साबित है, लेकिन इसकी जो तफसील है नमाज की वो तवातुर से साबित नहीं है, ठीक है। जैसे नमाज में जो रुकू करना है, सजदा करना है, अब सजदा करना साबित है, सजदे में जाना कैसे, उसमें इख्तिलाफ हो सकता है, खवातीन ऐसी जाएंगी, मर्द ऐसे जाएंगे, उसमें इख्तिलाफ हो गया, लेकिन नफ्स नमाज का वजूद है, नफ्स सजदा का वजूद है, नफ्स रुकू का सबूत है, ठीक है, नफ्स कयाम का सबूत है, ठीक है। तो नफ्स कयाम, नफ्स रुकू, नफ्स सुजूद, नफ्स रोजा, रोजे का सबूत है, जी बिल्कुल, लेकिन उसकी जो तफसील है हो सकता है उसमें इख्तिलाफ हो जाता हो कि इस तरह पेट में कोई चीज चली गई, इसमें हो सकता है बाज़ हज़रात इसमें इख्तिलाफ करें कि इससे रोजा टूट गया, इससे रोजा नहीं टूटा, लेकिन नफ्से सबूत उस चीज का है, गो के रोजे का सबूत तो कतई सबूत यानी कुरान मजीद से साबित है। लेकिन मैं मिसाल के तौर पर समझा रहा हूँ कि जैसे आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मौजजात हैं, तो ये तवातुर फे कदर मुश्तरक है कि कदर मुश्तरक उसमें तवातुर है, ऐसा नहीं है कि वो मामला है। ऐसे ही एक और मिसाल लेते हैं, फरिश्ते, अब कौन कौन से फरिश्ते हैं जनाब, कितने फरिश्ते हैं, उसके हवाले से कोई बात करने की ज़रूरत, जिब्रील हैं, मीकाईल हैं, इसराफील हैं, मलकुल मौत हैं, और फलाने हैं फलाने हैं, और हमलतुल अर्श हैं, और हमलतुल अर्श फरिश्ते हैं, ज़ेहून है, ऐसे फरिश्तों के कुछ नाम। अब फरिश्तों के नाम, फरिश्तों का वजूद है, अब वो कैसे हैं फरिश्ते, किस तरह हैं, फुलां मौके पे फुलां फरिश्ते ने मदद की, फुलां मौके पे फुलां फरिश्ते ने आके मर्द की शक्ल में औरत की शक्ल में आके मदद की, रिवायत में वाकयात में इस तरह की चीजें मिलती हैं, तो जनाब फुलां फुलां ने फुलां फुलां मौके पे मदद किया था, ऐसा किया वैसा किया, तो वो मानना कोई जरूरी नहीं है, लेकिन क्या है तवातुर फी कदर मुश्तरक में ये चीज आती है कि फरिश्तों का वजूद है, करामत, अब करामत का वजूद बरहक है, लेकिन फुलां करामत हुई या नहीं हुई इसके बारे में कोई मसला नहीं। तो ऐसी चीज नफ्स करामत, जैसे किसी ने कहा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह किसी दरिया के पास से गुजरे, तो वहां बैठ के परेशान हुए, अल्लाह से दुआ की, तो दरिया के अंदर से 10 साल पहले एक बारात जारी थी, किश्ती के अंदर वो डूब गई, वो दोबारा जिंदा होगी। मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि शाह साहब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह तो इतने बड़े बुजुर्ग थे कि वो अल्लाह से इससे भी बड़ी चीज मांगते तो अल्लाह उनके हाथ पे सादिर फरमा देते, लेकिन ये बात यकीनी तौर पर हम तक नहीं पहुंची है, लिहाजा हम इस करामत को न मान सकते हैं ना उसका इजहार कर सकते हैं, लेकिन नफ्स करामत को हम मानते हैं, इसलिए कि नफ्स करामत तवातुर फिल कदर मुश्तरक से साबित है कि नफ्स करामत का वजूद होता है। तो ये सबूत के दरजात हैं, ठीक है, कतई सबूत होना चाहिए, कोई चीज जब कतई सबूत है तो फिर इस नोयत के मामलात होते हैं। अल्लाह करे ये बात समझ में आ गई हो, आपने नोट कर लिया हो, हम आगे बढ़ते हैं। वो चीज कतई दलालत भी होनी चाहिए, कतई दलालत भी होनी चाहिए, कतई दलालत होगी तो तब उसके मुताबिक फैसला होगा, वगरना कतई दलालत के बगैर फैसला नहीं होगा, ये जहन में रख लें। यानी वो जो हम दलील पेश कर रहे हैं वो इसको साबित भी कर रही हो, जैसे अकीमु सला कतई तौर पर इस बात को साबित कर रही है कि नमाज को कायम करना है, ये नमाज ही का सबूत है, अकीमु सलात से कोई नाच गाने का सबूत कतई तौर पर नहीं हो रहा, ठीक है जी। बुनियादी तौर पर मैंने कुछ तारुफी चीजें जिक्र की हैं, अब उससे आगे समझें कि कुफर जो है ना, कुफर उसके अंदर भी यही चीज है कि इनकार हो तो कतई सबूत का इनकार हो और कतई दलालत का इनकार हो,
ठीक है, इनकार हो तो कतई सबूत का इनकार हो, लेकिन वो भी कतान इनकार किया जाए। इनकार हो तो कतई दलालत के साथ इनकार किया जाए, तावील की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए, तावील की गुंजाइश नहीं होगी। ठीक है जी, यानी इसके इसमें समझ ले, अगर कोई चीज, कोई शख्स ऐसी चीज का इनकार करता है जो कतई सबूत के साथ साबित है और कतई दलालत के साथ साबित है, ठीक है, तो ऐसा शख्स काफिर हो जाएगा। ठीक है, लेकिन इसमें कुछ उसूल है, कुछ बुनियादी उसूल है, और बुनियादी उसूल समझना इंतहाई जरूरी है, इसके बगैर गुजारा नहीं है। क्या वजाहत जरूरी है? पहला उसूल ये है कि वजाहत जरूरी है। कोई शख्स किसी चीज का इनकार कर रहा है, ठीक है, तो अब उसकी वजाहत जरूरी है। ऐसा नहीं है कि उसकी वजाहत के बगैर उस पर कुफर का फतवा ठोक देंगे, जैसा कि आजकल हमारे माशरे में कसरत से हो रहा है। वजाहत जरूरी है। अल्लाह करे आप बोर ना हो रहे हो, आपको मेरी बात समझ में आ रही हो, मैं कोशिश करूँ कि इसको दिलचस्प बनाऊँ, लेकिन जारी बात है हर चीज़ आपके अपने इख्तियार में नहीं होती। तो ये है कि वजाहत जरूरी है। बतौर मिसाल, एक शख्स ने किसी, जैसे हाँ जरा समझिए, पिछले दिनों किसी साहब ने हजरत हिंदा के बारे में गलत कलिमात इस्तेमाल किए पाकिस्तान के अंदर, मुझे वाकया याद नहीं, हजरत हिंदा के बारे में, ठीक है, हजरत हिंदा के बारे में रजी अल्लाह तआला गलत अल्फाज इस्तेमाल किए, तो उनके बारे में जनाब जमात इकट्ठी होगी कि भाई इन्होंने गलत किया, इन्होंने ऐसे किया वैसे किया। ठीक है, उन्होंने गलत किया, ये बात दुरुस्त है, तो बाज़े लोगों ने आके उनके बारे में कुफर का फतवा मांगना शुरू कर दिया कि भाई ये तो सहाबा का गुस्ताख है, इसने फला मौके पर भी की थी, इसने फला मौके पर भी की थी। तो हजरत मुफ्ती साहब ने फरमाया कि देखो बात ये है, हजरत मुफ्ती साहब की बात तो हम अलग करेंगे, यहाँ समझ लीजिए, जब उसको बताएगा कि हिंदा सहाबियत थी, सहाबिया बन चुकी है, ठीक है, उसने कहा देखो भाई मुझे तो पता ही नहीं था ना कि वो सहाबी, तो वजाहत जरूरी है। अब हम यहाँ रहे हो, मन सबा सहाबी फकद कफरा, जिसने मेरे सहाबा के ऊपर, जिसने मेरे सहाबा को गाली दी उसने कुफर किया, ठीक है, तो अब उसने हजरत हिंदा को बुरा कहा, गाली देना बुरा कहना ही होता है ना, तो अब हम उसके ऊपर कुफर का फतवा इस हदीस में, वो हदीस में आया जो सहाबी को गाली दे उसको काफिर है, अल्लाह का नबी कुफर का फतवा दे रहा। आज का मौलवी कहते नहीं नहीं जी बड़ा अच्छा है, मदरसे में चंदा देते होंगे ना, इसलिए मदरसे में चंदा देते होंगे, पैसे देते होंगे, इसलिए ये फतवा नहीं देते इनके बारे में। अरे भाई, ऐसे किसी पे कुफर का फतवा नहीं लगाया जा सकता। सहाबा का मामला कतई सबूत है, कतई दलालत है, लेकिन बात यह है कि अगर कोई सहाबी को बुरा कहे तो उससे पूछो तो सही कि आप उसको सहाबी जानते हुए बुरा कह रहे, आप उसको ईमान का हिस्सा कहते हुए बुरा कह रहे। अगर वो कहते हैं कि हाँ इसके बावजूद भी मैं कह रहा हूँ, तो ठीक है, फिर हम उसके ऊपर कुफर का फतवा लगाएंगे। और भी मैं आगे कुछ चीजें बताता हूँ इंशाल्लाह इससे। दूसरी बात, दूसरा उसूल ये कि इनकार कतई तौर पर हो, इनकार भी कतई तौर पर हो, जो मसबत मिन दीन जरूरतन है, जो दीन में जरूरतन साबित है, उसका इनकार कतई तौर पर हो। ऐसा नहीं कि इनकार भी जन्नी तौर पर हो, इनकार कतई तौर पर हो। तो फुकाहे किराम इस बात को बड़ी एहतियात से जिक्र फरमाते हैं, कहते हैं कि किसी शख्स की एक बात, ये मैं बात तो कह रहा हूँ आप हजरात ने सुनी भी होगी, लेकिन मैं जब बात आपको समझाऊंगा तो आप यकीनन समझेंगे कि हाँ भाई ये बात ऐसी थी। जरा देखिएगा, तो मैं लिख रहा हूँ, उसकी बुनियादी वजह है, इसमें मैं कुछ बात समझाना चाहता हूँ।
अहले इलम हजरात इसमें कसरत से गलती करते हैं, और मैंने तो इसमें गलती ही देखी है। देखिए जी, ये उसूल है फुकहाए किराम का लिखा हुआ उसूल है, फतुल बारी में देख सकते हैं। अगर किसी शख्स के कलाम में 99 फतावा शामिया में है इहतमालात मुजिबे कुफर हैं, और एक एहतमाल मुजिबे ईमान है, तो इस एक एहतमाल को तरजीह दी जाएगी। ठीक है जी, बात समझ गए? अच्छा, ये बात तो सही हमने पढ़ी हुई है, आप हमें कौन सी बात बता रहे हैं? देखें इसको, दूसरी बात, वो कहते हैं हमने जो उसूल समझे हुए हैं वो ये, हमने जो उसूल पढ़े हुए हैं, जो हमारे मदरसों में आपस में डिस्कस हो रहे होते हैं, वो बड़ी बुनियादी किस्म की कंफ्यूजन होती है, और वो ये होती है कि वो ये होती है कि एक शख्स 99 काम कुफरिया कर रहा है और एक काम ईमान वाला कर रहा है, तो इसके ईमान वाले काम को तरजीह दी जाएगी और उस पर मुसलमान का हुक्म लगाया जाएगा। ये मेरी बहस का सारा निचोड़ है, ये जो मैंने दोनों बातें आपके सामने लिखी हैं। जरा इसको बराए मेहरबानी इसको समझिएगा, इसको देखिएगा कि बहुत अहम, बहुत अहम और बड़ी जरूरत की चीज है, इसको देखना। देखें, एक शख्स के कलाम में 99 इहतमालात मुजिबे कुफर, ठीक है, एक शख्स के काम में 99 इहतमालात मुजिबे कुफर है और 99 काम कुफरिया कर रहे हैं, ये दोनों बातें अलग हैं। 99 इतमाल ईमान के और 99 काम कुफर के कर रहा है, तो दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। देखिए क्या फर्क है, जरा फर्क समझिएगा। तस्दीक मा सबत मिन दीन जरूरत, कोई शख्स दीन के किसी एक चीज, इनकार उमन सबे तो मिन दीनी जरूरत, किसी एक चीज का इनकार कर रहे हैं, सिर्फ एक चीज का इनकार कर रहे हैं, मसलन खत्मे नबुवत का इनकार कर रहे, तो ऐसा शख्स दायरा इस्लाम से खारिज है, दायरा इस्लाम में नहीं है ऐसा शख्स, ये जहन में रखिएगा। ये मतलब नहीं है कि इंसान जो है वो इंसान, ये मतलब हरगिज नहीं है कि इंसान जो है वो कुफर भी करे और उसके साथ एक ईमान वाली चीज करना शुरू कर दे तो आप उसको मुसलमान समझे, नहीं। इनकारो मिन दीनी सबत, इनकारो मसबत मिन दीनी जरूरत, जरूरियात दीन, जरूरियात दीन में इंशाल्लाह बताऊंगा, जरूरियात दीन का वो इनकार करता है, जरूरियात दीन का इनकार कर रहा है, कतई तौर पर इनकार कर रहा है। अब कतई तौर पर इनकार कर रहे हैं तो बात खत्म हो गई, अब इसके ऊपर कुफर का हुक्म लगेगा। लेकिन किसी एक बात के अंदर, किसी एक बात के अंदर अगर इस्तेमाल है तो उस सूरत पे फिर मामला अलग है। तो किसी एक बात की ये मसला है, तो इसको ये जहन में रखिएगा। इसके अंदर कुछ चीजें हैं इंशाल्लाह, वो मैं आप हजरात के सामने जिक्र भी करूंगा। तो ये दूसरा उसूल हो गया जी। एक मिनट हो गया, उसके बाद तीसरा उसूल समझे, हम इसकी वजाहत इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे, और कादियानियत के हवाले से कुछ चीजें हैं कुछ। अच्छा, दलालत भी कतई हो, तीसरा उसूल है।
कि वो जो इनकार कर रहा है, वो जो इनकार कर रहा है, वो इनकार की वजाहत जरूरी है, नंबर दो इनकार कतई तौर पर हो, और नंबर तीन इनकार की दलालत भी कतई हो। ऐसा नहीं है कि उसमें तावील निकाली जा सकती हो, तावील निकाली जा सकती हो उसमें क्या मामलात है वो देखें। मैं चंद मिसालें आपके सामने जिक्र करूँ, जैसे मौलवी हजरात हैं उलमाए किराम, ये मलामती फिरका है। हज़रत मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, मौलवी लोग मलामती फिरका होते हैं। कहते हैं मलामती फिरका कैसे होते हैं, कहते हैं बेचारा जब गरीब होता है उसके पास पैसे नहीं होते, तो लोग कहते हैं देखो हम इसीलिए अपनी औलाद को मौलवी नहीं बनाते, ये गरीब होते हैं, निखट्टू होते हैं, इनका दुनिया से कोई काम नहीं है, और ये ऐसा है वैसा है, इनके पास गुजारे के पैसे नहीं होते, ये लोग हर जगह पर चंदा मांग रहे होते हैं, इन लोगों के पास ये नहीं होता, इन लोगों के पास वो नहीं होता, सारे इनके काम पे ये है कि लोगों की जेबों पे नजर रख के बैठे होते हैं। और जब ये अमीर होते हैं तो लोग कहते हैं हाय पता नहीं मौलवी साहब के पास इतने पैसे कहाँ से आ गए, पता नहीं मौलवी साहब ने किस किस की जेब मारी हुई है, पता नहीं कौन कौन से डोनर इसके साथ लगे हुए हैं। अगर मौलवी गरीब हो तब भी इसको ताना दिया जाता है, कभी अमीर हो तब भी ताना दिया जाता है। अब क्या है, अब एक मसला मशहूर है, आलिम की तोहीन की है काफिर हो गया, आलिम की तोहीन की है वो काफिर हो गया। हालांकि ऐसी बात नहीं है, बात यह है कि वो आलिम की तोहीन जो कर रहा है वो इसलिए नहीं कर रहा कि वो आलिम है, बल्कि ये तोहीन इसलिए कर रहा है कि वो आलिम उसके खिलाफ है, उसको उस आलिम से इख्तिलाफ है, उसको उस आलिम से बड़े मसाइल हैं, उसको उस आलिम से चिढ़ है। लेकिन चिढ़ क्यों है, इसलिए चिढ़ है कि वो बोलता बहुत गंदा है, इसलिए चिढ़ा है कि वो बहुत मुखालिफत करता है, इसलिए चिढ़ा है कि वट एवर कुछ भी है। तो अब हमारे यहाँ फतवा जी इसने तो दाढ़ी पकड़ के खींच ली, लिहाजा ये बंदा काफिर हो गया और ऐसा हो गया वैसा हो गया। तो अब ये बुनियादी चीज़ है इसमें समझ लीजिए कि महज अब अगर वो तोहीन कर रहा है किसी आलिम दीन की तो उससे नंबर एक वजाहत ली जाएगी, नंबर देखी जाएगी कि ये तोहीन जो कर रहा है कतई तौर पर कर रहा है, और नंबर तीन दलालत भी ये बात साबित करे कि ये जो है ये दलालत भी इसलिए कर रहा है कि पता चले कि भाई वाकईतन ये किसी से जो मुकाबला कर रहा है ये महज उसके इलम की वजह से कर रहा है, उसके आलिम होने की वजह से कर रहा है, इसलिए नहीं कर रहा कि ये इसका मुखालिफ है वगैरह वगैरह। इसमें बहुत सी बातें हैं, इसमें बहुत सी चीजें हैं। बतौर मिसाल किसी ने किसी की दाढ़ी को देख, भाई तेरी दाढ़ी तो ऐसी है जैसे बकरे की दाढ़ी है, तो अब ये जुमला आमतौर पे कहा जाता है और लोग इसके ऊपर कुफर के फतवे भी लगाते हैं। हालांकि वो इसलिए नहीं कह रहा था, नफ्स से दाढ़ी का मजाक नहीं उड़ा रहा होता, बल्कि वो उसकी शक्ल का मजाक उड़ा रहा होता है, और इसलिए नहीं मजाक उड़ा रहा होता कि उसके ऊपर दाढ़ी है, बल्कि इसलिए मजाक उड़ा रहा होता है कि वो उसका दोस्त है, वो उसको चिढ़ा रहा होता है, उसका मुखालिफ है, उसका मद्दे मुकाबिल है, या उसको वैसे उलझन होती है, या उसको वट एवर कुछ कोई भी मसला हो सकता है, हम उसको उसी के ऊपर जाके लगाते हैं कि ये तो कुफर कर रहा है, इसने तो कुफर जुमला बोल दिया, ऐसा कर दिया वैसा कर दिया। तो जहन में रखें किसी के ऊपर कुफर की बात करने के लिए इस तरह की ये चीजें जरूर, ये तीन उसूल जो मैंने जिक्र किए इसके हवाले से हम इंशाल्लाह कल समझेंगे और जरूरतन को हम कल पढ़ेंगे, उसके बाद फिर हम जो रिवायत है उसका अगला हिस्सा देखेंगे। आज का सबक यहीं तक है, किसी को कोई सवाल करना हो तो वो सवाल कर सकते हैं। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरिल मुहम्मदिन व आलिही व सहबिह।